कर दो रिकॉर्ड सर। Yeah. Hi guys, hi everyone. Today we have with us Keval Ajmeri. So Keval, I have heard, of course, from you only that you started your preparation for CET in January. So yaar, uske baare mein hame thoda starting se batao ke is it true? What is the background story? Yes, yes, it is true. Last August in 2019, I decided ki finally MBA karna hai. And coincidentally, on that day itself, CAT का forms बाहर आया था, तो मैंने देखा forms वगैरह, लेकिन I had zero idea कि CAT में syllabus क्या होता है, rules क्या होते, कितने marks का होता है, कोई idea नहीं था। तो my first step was कि थोड़ा research करते हैं, पता चलेगा थोड़ा तो आगे अच्छे से decision ले सकते हैं। And so I started researching about CAT syllabus and everything. And by I think September, so I was working full time, just a little background. At that time, I was working full time, and it was not possible to leave my job spontaneously, aise achanak se, because I wanted to go for CAT. So, in September, I decided ki time hai nahi zyada. September was like September, October, and November CAT aa jayega, and if I wanted IIM ABC, to possible to tha nahi with full time working, having zero idea ki syllabus bhi kya hai uska. So I decided ki theek hai chalo CAT nahi dete. What is the next best option? And I knew about JBIMS, so I thought ki chalo CET try karte hain, and CET leke JB jaane ke liye try karte hain, but again same story, kuch pata nahi hai ki CET mein kya hota hai. So I then started researching more about CET, and I actually was looking after three different things. Ek to tha ki CET ka rules kya hota hai, kitne marks ka hota hai, what are different subjects involved in CET. Then secondly, I was trying to see ki kya kya strategies use kar sakte hain. And that was when? And that was in December or January? This was, I think, in November types. Okay, November types. Okay. So I knew one thing, that if I wanted to crack in a very short time, I will have to give a lot of time to it. Like, teen mein mere ko 10-10 ghante aaram se dene hi padenge minimum. And for that, I knew ki achanak se to possible hoga nahi wo. कि कल डिसाइड किया एंड चलो 10 घंटे बैठ गए. सो व्हाट आई डिड वाज अराउंड नवंबर दिसंबर टाइम, ऐसे मैंने थोड़ा थोड़ा पढ़ना चालू किया, जस्ट बेसिक परसेंटेज भी ले लो या कुछ भी ले लो, एकदम छोटा छोटा चीज, एवरी डे 15-20 मिनट्स आफ्टर ऑफिस आई विल कम होम, एंड रात को 9:30-9 बजे तक ऐसे 15-20 मिनट्स जितना दम रहता था कर देते थे, देन सो जाने हैं बस. So it was also about maintaining proper schedules and more of research actually, because I believed ki if I spend some good time in research, then I'll be better equipped with the knowledge ki proper strategy ek rahega mere paas to how to go about, not the strategy ki exam kaise denge. So I think after this was during November ending and December that I started researching about previous toppers jinhone JB gaye the. So I saw their interviews, I read their interviews, and I saw ki kya kya strategies tha. Basically it was two strategies, pehle syllabus khatam karo fir mocks dena chalu karo aur direct mocks pe chalu ho jao. And I genuinely saw your videos also, and it really was eventually about it was my about me ki mera kya decision hai ki mere ko kaun sa strategy use karna hai. And it was only logical कि मैं directly mocks से चालू कर दूँ, because waiting to complete the syllabus तो मैंने सिर्फ on paper देखा था कितना पड़ा है, when I dive deep into it, तो obviously it was going to take a lot of time. So coming to December, I think around this time only last year I purchased the mocks. Okay, what, sorry, when? Audible now. So last year, I think this in this time only December में I purchased CET King का mocks. And still I did not solve even a single mock. I'll stop you here for a minute. So number one, yep, point, if you start in December, toh JB crack ho sakta hai, right? Even if you start in January, yes, also JB crack ho sakta hai. Deh, bhai, yes, main agar bolta toh public meri baat nahi manti hai. Toh ye sir ne khud hi bol diya. So anyone who have any doubt in your mind ki tum nahi kar sakte ho, toh agar yaar bhai kar sakta hai, toh tum bhi kar sakte ho. So Keval, my two agendas from your point today of today's TWT is, number one, our job is to motivate them ke tum kar sakte ho, main kar sakta hu to tum bhi kar sakte ho, that is my number one point. Number two, we want to know your roadmap, what roadmap you followed.
ठीक है, ताकि ऑब्वियसली यार इट्स नॉट लाइक इफ दे डू द सेम थिंग यू यू विल आल्सो इफ दे फॉलो यू दे विल गेट दैट. तो कोई स्ट्रेटजी किसी पे काम करती है नहीं करती है, दैट इज ऑल इंडिविजुअल. एग्जैक्टली. तो अगर आज के टॉक में से एक भी पॉइंट अगर मिल जाए उनके लिए तो दैट इज अ गुड थिंग फॉर अस. हाँ जी, तो अब बताइए, तो आपने दिसंबर में स्टार्ट किया, सो यू गेव द फर्स्ट मॉक. कैन यू डू यू रिमेंबर द फर्स्ट मॉक? दिसंबर तक मेरा ऑफिस ही चालू था. आई वॉन्टेड टू फिनिश दैट. इट वॉज नॉट इवन कि मैंने जॉब छोड़ दिया था. आई जस्ट टुक वर्क फ्रॉम होम एंड सब चीजें मैनेज कर दी. आई थिंक इन जनवरी 3rd या 4th, जनवरी 4th को. कैन यू हियर मी? Yes, yes, I can hear you. Yeah. So I think on January 4th, I gave my first mock. And कुछ तो 90s में स्कोर किया था, so 1992 something, and it was on that day that I first saw कि क्या-क्या क्वेश्चन हो सकते हैं. For example, syllogism मेरे को नहीं था क्या. First time question आया था तो I spent I think 10-15 minutes just to understand the question while giving a mock कि syllogism में करना क्या होता है. So in short, I was not able to solve anything. So I hardly attempted 10 questions in my first mock and scored some 92, I think. Attempt was around 110. I have the sheet. I will. I am free. Yeah, I have my sheet. I can share that right now also. Yes, whenever we get time, yes. I can share that and show. You can share now. No problem. Yeah. Okay, I'll share it. Can you see it? No, we see a black screen. Okay, superb. Oh my god. Okay, it'll done. Oh shit, you gave fucking every mock you gave. Ha, all every, actually BSC, I gave all advanced mocks. Mock test and advanced dono. Basic and advanced dono. Advanced mock dono diye. So this is the entire thing that I got when I purchased CET King ka mocks. So it was not just the mocks, it was other small tests and skill builder. Test I can see that also. Oh shit, you gave everything, yaar, shit. So jo bhi red mein hai, I did not give. Jo bhi green mein hai, I have given. So my first task was ki yaar, itna sara material hai mere paas ab, to uska hisab kahan rakhu main. So it was only logical that I write down everything over here. I color coded everything. So at wow. least a glance, even a 5-second glance at before sleeping will give me an idea ki main kidhar hu, kaun sa level pe hu. And I knew for sure ki baki sab red ho to chalega, but sirf mocks wala jo line hai wo pura ka pura green hona chahiye. So this was the main idea. Then this is the second sheet, if you can see mocks ka. Is it possible to share this sheet with us if possible? Yes, I can email it to you. Superb. So I can email it, I can WhatsApp it. Great. So guys, I will put this thing link in the description box. Agar sir ne bheja to theek hai, to main dal dunga. I'll send it to you. Not an issue. Ha. नहीं नहीं, अरे प्रॉब्लम क्या है, अगर तुम गलती से ना भेज पाओ या कुछ हो गया तो देन पब्लिक आर आफ्टर मी, भेजो. तो अगर मिला तो मैं भेज दूंगा, ठीक है. नहीं आया तो मतलब नहीं आया, ठीक है. ऐसा मत, मेरे को वो मत करना. हाँ जी, सॉरी. दिस फोर्थ जनवरी मेरा फर्स्ट मॉक था, एज यू कैन सी. सो यहां पर ये स्कोर था मेरा, 133 अटेम्प्ट किया था एंड 95 स्कोर किया था उसमें. And you can see verbal zero attempt, zero scored. So QA bhi attempt hi nahi hua tha pura. Ye hamara engineer hai. So this was my engineer, mechanical engineer. Arre wah. Sorry, before we forget, Keval have got 99.98 percentile in the Maharashtra CET exam and 143 right marks. Yes, 143 marks. Very good, yaar, very good. Haan ji, sorry, carry on. Funny enough, if you can see, ये नीचे जो है ना, average है मेरा, February और March में मैंने जो score किया था, उसका average है 142. So like you said, like you used to say in your videos कि इसमें जितना आप ला रहे हो उतना मिल जाएगा. And my average was 142, I scored 143. Oh, wow. So it was like proper average score किया था मैंने. Beautiful, yeah, beautiful. So coming back to this, I started giving mocks ek ek karke. My first target was
कि पहले पेपर अटेम्प्ट करने को ट्राई करते हैं, समझते हैं कि सिलेबस क्या है. बिकॉज आई देर वर स्टिल अ लॉट ऑफ टॉपिक्स पजल्स में, तो एवरी न्यू मॉक वुड गिव मी अ न्यू पजल, सो आई वुड अगेन हैव टू स्पेंड टाइम ऑन इट एंड स्टार्ट सॉल्विंग एंड सब सीखना पड़ रहा था. सो इन शॉर्ट आई वॉज नॉट हैविंग एनी अदर मटेरियल टू समवन टू एक्सप्लेन इट टू मी, और रादर आई डिड नॉट वॉन्ट दैट बिकॉज आई न्यू कि ये सब जो चीज है इट इज मोर ऑफ योर अंडरस्टैंडिंग एंड यू कैन डेवलप योर ओन थिंग्स. सो मैंने कोई क्लास जो नहीं किया था बट फिर भी आई वॉज एबल टू सॉल्व सो मैनी थिंग्स. सो विद क्लास तो ऑब्वियसली पीपल कैन सॉल्व इट वेरी इजिली. That is what I feel. So I gradually increased my marks, thoda thoda karke. If you can see, starting mein sab ready tha, and zyada score ho nahi raha tha. And all of a sudden, ek mock mein, I think diye 140 na. Ye maine dusri bar diya tha same mock. Okay, repeat kya tha? In March, that's why it is 140. So you can see 112 mila tha mereko first time, and in March I scored 140 in the same mock. Okay, that was the difference. Same question. And that is it about mocks ka journey. Main start kiya tha, kuch nahi aata tha. My basic idea was to understand the syllabus, the understand the types of questions. And to all students also, I would say basically ki jo mock kar rahe ho na aap solve, it is not just to increase your marks, but like I think with these mocks also, I think one of the most important thing was I reached the state where I could guess, I could like subconsciously think ki aage na ye wale questions aane baki hai. Because it's not fixed ki question number 1 to 5 yehi hoga, question number 30 ye rahega. Like in logic, I would have a set in my mind, I think Feb end March ke time. अच्छा सिलोजिज्म आगे बाकी है, वो मेरा स्ट्रॉन्ग है, तो अभी का एक अगर पजल छोड़ दूंगा तो चलेगा, आगे वो आ सकता है. सो आई थिंक मॉक्स इतने ज्यादा सॉल्व किए थे ना कि आई वुड थिंक प्रॉपरली कि आगे क्या क्या अटेम्प्ट हो सकता है, क्या क्या स्किप कर सकता है. बट ट्रस्ट मी, मेन एग्जाम के दिन सब टॉस पे चला जाएगा. मेन IBPS विल सेट अ पेपर व्हिच देयर यू विल सी समथिंग न्यू ऑल टुगेदर एंड यू कैन नॉट रिलाई एंटायरली ऑन दिस. बट व्हाट यू कैन रिलाई ऑन इज योर to solve questions as they come. आएगा ना फटाक से solve करना है और आगे बढ़ना है बस. That is the strategy for CET. I would suggest. Yep. Keval, are you sitting next to your Wi-Fi using a laptop because your connectivity is very low? So, if possible, if you can move toward near your Wi-Fi on same room. I am near actually. Okay. अच्छा, I will stop sharing, so maybe that will help. पहले से problem आ रहा है, voice का problem पहले से आ रहा है. अच्छा, अब ठीक हो गया, अभी इसलिए better हो गया. अभी ठीक है, तो कुछ नहीं करता मैं. Okay. So I can see you have made the notes also. Yes, side में I used to write comments after every test, and if you are going to do, if the students are going to do, immediately exam ke baad likhna hai. Don't wait ki aaram se karenge ek do ghante baad khane wane ke baad. Immediately likhoge to accurate comments aayenge ki tumhara kya problem hua tha, usme kya acha hua, kya bura hua. And you can, before every mock, I would suggest read previous comments. So na wo ek revision hoga mind mein ki ye mistake kiya tha, to okay, I consciously should not be doing this mistake. Like for example, in the mocks where I was reaching 130s around, I was not able to cross a certain limit, number. But that was majorly because na puzzles were very interesting. I just loved solving puzzles, but then I was also not able to leave them. And leaving your questions, skipping questions, important in speaking. You know, कौन सा question कितने टाइम देना है और कितने टाइम के बाद उसको देखना ही नहीं है, छोड़ देना है. एंड दैट वाज वेयर माय प्रॉब्लम वाज इन इन पजल्स स्पेशली. सो आई हैड टू कॉन्शियसली टेल मी कि बस ये पजल छोड़ दो. मतलब खराब गया तो गया, मॉक है, एग्जाम नहीं है, कुछ बोल बोल के आई हैड टू कॉन्शियसली टेक एफर्ट्स. सो इट माइट बी सम अदर टॉपिक फॉर एवरीवन एंड यू जस्ट नीड टू कॉन्शियसली लीव क्वेश्चंस सो दैट यू आर एबल टू सॉल्व मोर.
एंड अंटिल एंड अनलेस यू आर एबल टू सॉल्व एवरीथिंग अगेन एंड अगेन यू विल नॉट रियलाइज कि तुम्हारा स्ट्रांग पॉइंट क्या है. जैसे मेरा वर्बल तो मैं सॉल्व नहीं कर पा रहा था स्टार्टिंग के, कितने सारे देखो स्टार्टिंग के आई थिंक 9-10 मार्क्स हो गए, मैंने वर्बल ठीक से सॉल्व ही नहीं कर पाया था. सो आई नेवर न्यू कि वर्बल में मेरा स्कोर आएगा भी कि नहीं कभी लाइफ में, बिकॉज आई हैड नेवर सॉल्व इट. सो आई कॉन्शियसली हैड लीव आउट क्यूए और एबसेट और समथिंग और द अदर जस्ट सो दैट आई कैन अटेम्प्ट वर्बल एंड आई कैन देन नो कि कितना मार्क्स स्कोर कर सकता हूँ. एंड यू कैन नॉट बी ऑन द स्ट्रेटेजी की मॉक देने के बाद एक बार रिवाइज करेंगे तब वर्बल अटेम्प्ट हो जाएगा. बस एक मॉक वाले सेटिंग में, एक एग्जाम वाले सेटिंग में व्हाट यू सॉल्व इज ना इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट यू विल सॉल्व आराम से टाइम लेके. सो वो एक टाइम लिमिट के अंदर सॉल्व करना इज अ वेरी डिफरेंट स्किल. ओके केवल आई विल जस्ट स्टॉप यू हियर फॉर अ मिनट. लुकिंग एट दिस ग्राफ यार गाइस, लुक एट दिस. फर्स्ट 10 मॉक स्कोर वर्बल किया ही नहीं, 10 मॉक्स में वर्बल ऑलमोस्ट छोड़ ही दिया था. सो दिस इज वन गुड स्ट्रेटजी. इफ यू आर अ वीक इन वन पर्टिकुलर एरिया उसको छोड़ दो, तुम बाकी में तो परफॉर्म करके दिखाओ ना. सो डोंट वेट फॉर योर प्रिपरेशन. फॉर एग्जाम्पल आई एम वेरी वीक इन क्वांट, तो पब्लिक क्या कहता है कि मैं पहले क्वांट इंप्रूव करूंगा उसके बाद आई स्टार्ट गिविंग द मॉक्स. दैट्स अ बैड स्ट्रेटजी. क्वांट छोड़ देना यार, तू बाकी में तो निकाल के दिखा. दैट इज नंबर वन पॉइंट विच आई कैन सी. एंड लुक एट द एक्यूरेसी. एक्यूरेसी इज अराउंड 70% एंड दैट द टिपिकल एवरी इंडियन स्टूडेंट एक्यूरेसी. बट आपका अटेम्प्ट हमेशा अच्छा था. यू अटेम्प्टेड ऑलवेज गुड अटेम्प्ट्स. अरे तुक्के मारे थे, तुक्के मारे सारे. हाँ मतलब काफी सारे ऐसे थे कि लाइक ही सिंपली हैड टू गेस एंड इट वाज नॉट कि आई वाज नॉट थिंकिंग कि इसमें यार मेरा रिकॉर्ड खराब हो रहा है, बिकॉज आई न्यू कि एग्जाम में भी ये करना पड़ सकता है. सो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं जिसमें मेरे को तुक्का मारना पड़े. लाइक यू हैव दैट जी स्ट्रेटेजी राइट. सो मैं वैसे ही ट्राई कर रहा था स्टार्टिंग से ही, फर्स्ट मॉक से ही, कि इफ आई एम नॉट एबल टू सॉल्व आई विल एटलीस्ट गेस. बिकॉज इतना पक्का है इन एक्चुअल सीईटी यू कैन नॉट गो बैक टू सम क्वेश्चन. इट इज अ मिथ, यू कैन नेवर गो बैक टू अ क्वेश्चन. यस, टाइम इतना जल्दी जल्दी चला जाएगा, यू हैव टू जस्ट कीप ऑन सॉल्विंग एंड खत्म होने वाला है. ओके, सो यू कैन नॉट लीव आउट अ क्वेश्चन सोच के पीछे आएंगे. ओके, पॉइंट टू बी नोटेड. वापस आने का टाइम नहीं है तुम्हारे पास, जो करना है अभी करके जाओ. एंड इफ यू सी हियर अटेम्प्ट्स वर लेस ओनली. पहले 10 मॉक में अटेम्प्ट लेस था. जैन में, जैन एंड में आते थे तुक्के मारना स्टार्ट किया. इनफैक्ट आई ऑल्सो मेक अ वीडियो एवरी ईयर अराउंड जैन 15 कि अभी तुक्के मारने का टाइम आ गया है. आई नॉर्मली रिकमेंड कि फेब जैन एंड तक तुक्के मत मारो. फेब्रुअरी में आते आते यू हैव टू तुक्को, बिकॉज तुक्के मारने की आदत नहीं है यार तुम लोग को. टू मार्किंग 50 क्वेश्चन विच यू हैव लेफ्ट इट विल टेक यू मिनिमम 10 मिनट का टाइम. तो वो आदत भी ही डालना है हम सबको. ये मार्क्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको दिखेगा ये मार्क्स. ओके, ऊपर बेसिक एंड एडवांस सेपरेट था, ये मैंने राइट कंबाइन बेस्ड ऑन द डेट. सुपर्ब सुपर्ब. ओके, आई हैव टू पॉइंटर्स हियर व्हिच आई हैव फेल्ट ओवर द लास्ट 2-3 इयर्स. पॉइंटर नंबर 1, अगर आपका मॉक स्कोर में 140 पार हो रहा है तो तुम जेबी जाने के लायक हो. ठीक है, पॉइंट नंबर 1, 140, 130 भी नहीं, 140 टच हो रहा है तो तुम जेबी जाने के लायक हो. पॉइंटर नंबर 2, किसी भी एक मॉक में 150 टच कर दो. दीज टू पॉइंटर, 140 बार बार एंड एक बार 150 टच हो गया, फिर तुम्हारा उस दिन के ऊपर है. फिर भी तुम्हारा जेबी कन्फर्म नहीं हुआ, फिर उस दिन के ऊपर है. वो दिन सब ठीक गया तो तुम जेबी, वो दिन गड़बड़ किया तो तुम गए फिर. And we can feel here, yeah. Look at the last 10 mocks, yeah. Can you show the last 10 mocks? Logic phod diya hai. Logic mein 60 plus. Logic. So, that was actually thoda sa surprising mere liye bhi. Being an engineer, maine har ek video mein har ek jagah yehi dekha tha quant acha hona chahiye. And I tried my best ki quant mein 40 cross ho jaye, but ho hi nahi raha tha. But I realized ki simultaneously mera logic to bahut hi acha ho raha tha. Logic mein 60 plus aane lag gaya tha. So I thought ki okay if quant is not that good to theek hai jaane do us pe itna mehnat nahi karte but logic agar acha hai to aur acha kar dete usko. So that is where I think I concentrated more logic. I tried to in a better way whereas quant fir bhi I tried. So quant mein mera struggle basically was that I was not very fond of remembering those shortcuts and formula everything. Because mera bachpan se habit raha hai ki I start from basic. Koi bhi agar question aa jaye to even abhi bhi speed distance time ka aa gaya to I will first think speed is equal to distance upon time then distance is equal to speed into time. So I am not able to remember those shortcuts directly.
थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता था. एंड ऑल्सो फॉर अ वेरी गुड अमाउंट ऑफ टाइम आई जस्ट स्किप्ड डीआई. आई डोंट नो व्हाई, बिकॉज आई वुड जस्ट गेट इंटिमिडेटेड कि यार इतना सारा ग्राफ्स वगैरह है कैसे सॉल्व होगा. बट थोड़े थोड़े मार्क्स में ना मैंने नोटिस किया कि डीआई इज समटाइम्स इजियर देन योर नॉर्मल क्वांट क्वेश्चंस. सो इट ऑलवेज डिपेंड्स. जैसे डीआई में अगर देर आर 5 क्वेश्चंस, इफ इवन इफ यू आर सॉल्विंग टू ऑफ देम जो बहुत ही इजी एंड ट्रस्ट मी सम आर लाइक डोंट इवन हैव टू सॉल्व एनीथिंग, लुक एट द ग्राफ एंड यू आंसर. सो इवन फ्रॉम 5 इफ यू आर गेटिंग 2 मार्क्स वो भी थोड़ा अच्छा ही है ना, रादर देन गेटिंग 0 फ्रॉम 5 मार्क्स. सो बट आई वुड इज डीआई अगर आ रहा है तो एक एक खाली स्किम कर देने का क्वेश्चन. इफ दिस क्वेश्चन इज नॉट मच टाइम कंज्यूमिंग, थोड़ा सा कैलकुलेशन ही है अगर 20-30 सेकंड्स का, फटाक से करके आगे बढ़ना है. सो दैट इज हाउ आई ट्राई टू इंप्रूव माय मार्क्स, बिकॉज क्वांट इज समटाइम्स टाइम कंज्यूमिंग बट डीआई कैन हेल्प यू. एंड बट अगेन मेन सीटी एग्जाम में एवरीथिंग विल चेंज. आई वाज होपिंग कि डीआई ज्यादा आएगा, बट मेरे को डीआई ज्यादा कुछ आया नहीं था. एंड आई हैड स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम ऑन लॉजिक, बट देन अगेन लॉजिक वाज थोड़ा सा बेटर. आई थिंक वी विल डू टीटी वाला एक्सपीरियंस, उसमें भी काफी चीजें हैं जो पीपल कैन गेट गेट टू नो इन द एग्जाम क्या होता है. अगेन ओवर हियर आई वुड लाइक टू शो कि दिस वाज जस्ट मॉक्स का क्वेश्चंस एंड कितना अटेम्प्ट किया, कितना स्कोर किया एंड एवरीथिंग. देन आई हैड डन इट फॉर मॉक का टाइम्स. सो आई हैड डन इट फ्रॉम फॉर सेकेंड्स, बिकॉज सीटी में सीटी किंग में आप मॉक्स देते हो तो उसके एंड में आपको सेकेंड्स में आंसर आता है, आपका टाइम आता है. सो Okay, दैट I इज have व्हाई one more आई question हैड for इट इन you. सेकेंड्स. I'm sorry, I have one यस more यस question for you. How much when you left your job? When? I did not leave. I was doing work from home when it was Okay. not cool. बच गए So तुम तो. January से I started doing work from home. And जितना भी काम था मैं दिन के 2 घंटे ऐसे देने को ट्राई करता था. एंड बाकी के टाइम तो सुबह 6-7 बजे उठ के रात को 10-11 बजे तक यही चलता रहता था, बिकॉज आई न्यू कि दिस इज द टाइम व्हेन आई हैव टू डू. एंड अगर वो टाइम मैं तभी नहीं दे पाता तो बट ऑब्वियस था कि जेबी माइट नॉट बी पॉसिबल. एंड देन ये साल वापस से कैट एंड एवरीथिंग देना पड़ता शायद. दिस इज वन ऑफ माई मेजर लाइन ऑफ मोटिवेशन कि बेटा अगर इस बार सीटी ना निकाला तो अगले साल कैट दोबारा देना पड़ेगा, तो चुपचाप निकालो सीटी नहीं तो दोबारा राइट. फिर कैट पूरा पूरा एग्जाम करना पड़ेगा. सॉरी. हाँ जी बोलो जी. सो हियर आई हैड रिटन कि हर एक मॉक में कितना टाइम लिया है, कितना एक्यूरेसी आ रहा है. टाइम वर्सेस एक्यूरेसी ज्यादा एक इम्पोर्टेंट फैक्टर बन जाता है, बिकॉज इफ यू आर स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ टाइम एंड स्टिल योर एक्यूरेसी इज लो, इवन इफ यू अटेम्प्ट ऑल ऑफ देम, सो देयर इज नो पॉइंट. उससे अच्छा वो टाइम कहीं और डाल के तुम्हारा एक्यूरेसी इंप्रूव कर सकते हो, बिकॉज इवेंचुअली एक्यूरेसी प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. सो ओवर हियर आई डिड दैट कि टाइम के हिसाब से आई वाज एनालाइजिंग माय मॉक्स. एंड देन आई स्टार्टेड समथिंग एल्स आल्सो कि पजल्स में पजल्स कॉन्स्टिट्यूट अ वेरी बिग पोर्शन ओ माय ऑफ योर गॉड. लॉजिक. सो व्हाट आई डिड आफ्टर एवरी मॉक, जब मैं एनालाइज करने बैठता था तो आई वुड राइट डाउन कि कितने क्वेश्चंस थे एंड सारे के सारे क्वेश्चन जो पजल्स के थे उसमें मैंने कितना टाइम लगाया. एंड दूसरे जो भी टॉपर्स का नाम आता था उसमें उन्होंने कितने टाइम लगाए. ओके सो वन आई वुड सेकंड. सी यहाँ पे जितने भी कि लोग तुम्हें दिख रहे हैं ना, ऑल ऑफ देम हैव गॉन टू जेबी. ईशा जेबी गई, ईशा का यस भाई अने बहुत अनय सारे. यस हाँ प्रोफेसर ईशा डिड इट लास्ट ईयर अने योर बैच 99.99. यस तो यस फिर ईशा, तेजस, तेजस भी जेबी में है, रितेश भी जेबी में है, मिथुन कौन है मेरे को याद नहीं आ रहा अभी. मिथुन का मेरे को याद नहीं आ रहा. एनीवे सॉरी, यू यू कैरी ऑन. सो दिस इज व्हाट आई वाज डूइंग कि पजल्स मेरा अगर वीक था, अगर पजल्स में ज्यादा स्कोर करना था तो आई वुड एनालाइज ओनली पजल्स. तो हर एक पजल में मैंने कितना टाइम लिया वर्सेस टॉपर ने कितना टाइम लिया था. एंड आई वुड सी कि मेरा अगर स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट है कि नहीं. एंड अगर किसी चीज में ज्यादा टाइम ले लिया हो मैंने तो आई वुड अंडरस्टैंड कि अच्छा ये टाइप के क्वेश्चन फ्यूचर में शायद स्किप करने हैं या और एक बेटर वे है अगर सॉल्व करने का तो वो ट्राई करना है. इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू इफ यू वांट टू स्किप और इफ यू वांट टू ट्राई टू इम्प्रूव योर वे ऑफ सॉल्विंग. बट इवेंचुअली
एनालाइज इट टॉपिक बाय टॉपिक, विल गेट टू नो कि कौन सा सबसे अच्छा टॉपिक है आप लोग के लिए. एंड आई थिंक दिस इज समथिंग दैट आई वांटेड टू डू. मैंने आई थिंक मार्च में रियलाइज किया कि मैंने शायद ऐसा एक शीट ना एक्सेल का बना देना चाहिए था फॉर एवरी टॉपिक. एंड उसमें स्कोर्स, अगर मैं सिर्फ स्कोर भी अगर इनपुट करता कि हर एक मॉक में कितना हो रहा था, तो आई वुड हैव गॉट एन आइडिया कि कौन सा टॉपिक मेरा स्ट्रॉन्ग ज्यादा है जस्ट बाय डेटा. वैसे तो मेरे को पता था काफी सारे टॉपिक्स, बट स्टिल आई स्टिल राइट नाउ ऑल्सो आई एडवाइज अदर्स ऑल्सो कि जब भी आप अगर शीट बना रहे हो, इफ यू वॉन्ट टू डू, ऐसा नहीं कि पूरा दिन शीट बनाने में जाना चाहिए फिर. सो इफ यू वॉन्ट टू डू, यू कैन एनालाइज बाय एवरी टॉपिक. And later on, I had the last 14th Feb se leke March tak, exam tak. And I had a very limited number of mocks baki the mere. तो मैंने एक शेड्यूल बना दिया कि एक बेसिक, फिर एडवांस, एडवांस बेसिक, ऐसे बीच में थोड़े गैप्स दे दिए मिसलेनियस डाल के, जिस दिन मैं कोई एक टॉपिक के ऊपर काम करना चालू कर देता था. सो फॉर एग्जांपल बाय दैट टाइम वी गॉट आईबीपीएस के पेपर्स. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट नोट, इफ यू आर गेटिंग आईबीपीएस के पेपर्स, प्लीज सॉल्व देम. दिस वॉज प्रैक्टिकली वन ऑफ द बेस्ट थिंग दैट आई डिड. IBPS में पे के पेपर्स में आई फाउंड वन डिफरेंट टाइप ऑफ पजल, जो वो सीटिंग अरेंजमेंट वाला होता है ना हॉरिजॉन्टल, कि 10 लोग है उसके राइट में, 15 राइट में, वो सो दिस वाज ओनली एक पजल मैंने लाइफ में ऐसा सॉल्व किया था IBPS में, एंड मेरे CET एग्जाम में आया था वो क्वेश्चन. एंड वो क्वेश्चन मैंने फिर देख के ना स्किप नहीं किया, थोड़ा सा टाइम लग गया लेकिन मैंने सॉल्व कर दिया, बिकॉज आई नो लॉजिक मेरा स्ट्रांग है एंड आई डिड नॉट नो कि आगे क्या है पेपर में. सो आई थिंक आई एम I don't know कि वो right हुए थे कि नहीं सारे, but I think कि वो right हुए थे. I was getting proper answers. So if you are getting IBPS and all such papers, different types of puzzles, हर एक के दो दो तीन तीन puzzles भी आप solve कर लोगे. If not right now, maybe in Feb, March, when you are very good with basic puzzles, you will get a very good idea कि exam में अजीब सा कोई question आ गया तो how to tackle it. Like I remember आपके एक advanced mock में there was one very weird question. Which I think you have suggested on video, okay, it's a solve this advanced mock, it is a very good mock. And मैंने वो exam वो solve किया ना, उसके बाद I got a feel कि okay, real exam में maybe this can happen, and that actually happened. I got very weird questions. Still, it was shocking नहीं था, करना था solve, पता था, तो I was habitual now कि जैसा भी question आए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा और solve करना पड़ेगा. We had no option वैसे भी, we had to solve. राइट, सुपर्ब यार, सुपर्ब. सो गाइज, वी विल शेयर दिस शीट विद यू. अगर मिला तो प्लीज, मैं हाथ जोड़ के बोलता हूँ कि अभी बस कर दो पूछना कि शीट कब आएगी. ये मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ तुम लोग को कि मिलेगी, अगर भेजी तो मैं भेज दूंगा, टेंशन मत लो. ओके, नाउ विल मूव टू द सेकेंड पार्ट ऑफ द डे. यस.